फ्रेंड्स एंड वेलकम टू अमेजिंग होम्स। मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त मानसी दवे और फिर से एक अमेजिंग होम लेकर हाजिर हूं आप सबके बीच। फ्रेंड्स, ह्यूमन माइंड की जितनी दाद दे उतनी कम है। ये जो सोचे वो कर दिखाए। क्या आप जानते हैं कि हम सब क्रिएटिव हैं? वी ऑल आर क्रिएटिव इन नेचर। अगर जरूरत है तो बस अपने क्रिएटिविटी को जानने की। और ऐसा ही एक घर में लेके आई हूँ आज आप सबके लिए, द फॉलिंग वाटर। फ्रेंड्स, कैसा हो अगर हमारे घर में एक वाटरफॉल हो, वो शो पीस वाला नहीं, रियल नेचुरल वाटरफॉल। इट विल बी रियली गुड, राइट? यही एक घर है, द फॉलिंग वाटर, जहाँ पे सच में एक रियलिस्टिक नेचुरल वाटरफॉल दिखाई देता है। It has been made by Frank Lloyd. Yes, he accomplished this vision of making a falling water, a home which has a waterfall in itself. It's such a pleasant sight to look at. Falling water बनाने के पीछे एक बहुत ही खूबसूरत और छोटी सी कहानी है। क्या आप जानना चाहेंगे? वैसे मैं बताए बिना छोड़ूंगी भी नहीं। भाई, इतनी अच्छी कहानी बताने का मौका बार बार थोड़ी ना मिलता है। पेनिनसिल्वेनिया यूएस में एक बहुत ही खूबसूरत वाटरफॉल बहता था और यहाँ पर मशहूर बिजनेसमैन और फिलैंथ्रोपिस्ट एडगर कॉफमैन अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करने आते थे। एडगर कॉफमैन के दिमाग में आया कि ऐसा एक घर होना चाहिए जहाँ से मुझे वाटरफॉल दिखे। सो एडगर कॉफमैन ने फ्रैंक लॉयड को अप्रोच किया और अपना ये आइडिया बनाया। एज अ रिजल्ट फ्रैंक लॉयड ने फॉलिंग वाटर अकम्प्लिश किया। पहले लगता था कि ऐसा घर तो बन ही नहीं सकता, बट व्हेन इट केम टू लॉयड, हिज आर्किटेक्चरल स्पिरिट्स डिड द वर्क एंड या वी हैव द फॉलिंग वाटर। Lloyd was admired by the Japanese architecture and he used the same architecture and the spirits in his work. He wanted to create a harmony between man and nature. और उन्होंने इसी की झलक दिखाई फॉलिंग वाटर में। फॉलिंग वाटर को कुछ इस तरह से बनाया गया कि नेचर, नेचरिस्टिक व्यू एंड मैन, इट्स टुगेदर इन इटसेल्फ। अब ले चलती हूँ मैं आपको फॉलिंग वाटर के अंदर। फॉलिंग वाटर के हॉल से आप इस वाटरफॉल की झलक देख सकते हैं। क्या हुआ अगर ये वाटरफॉल पूरे घर का हिस्सा नहीं है, बट इसकी आवाज घर में गूंजती रहती है। तो इसी के साथ वक्त हो चला है मेरा अलविदा कहने का। आपको कैसा लगा फॉलिंग वाटर का सफर? आप अपने सजेशंस, क्वेरीज और फीडबैक हमें मेल कर सकते हैं या फिर स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप कॉल करके भी हमें बता सकते हैं। ऐसी ही अनोखी कहानी लेके मैं वापस आऊंगी। तब तक के लिए गुड बाय।